आपको बताएंगे कि इलेक्ट्रिकल साइज़र की कार्बन कैसे चेंज करते हैं। ये कैप हैं दोनों, ये आपने इस तरह के सिंगल मुंह वाले पेज कैसे खोल लेने हैं। ये नया मैग्नेट है। ठीक है, ये हम डालने लगे हैं। नहीं आता आंसू तो नहीं बड़ा होता सुंदर गुस्सा लगता है इसलिए वहाँ से एक चीज भी मुझे आपके पास रख नहीं देता हमसे कर लिया ना हाथ ब्लैक हाँ हाँ उंगलियां बहुत के नीचे से तीन चीज ढूंढ हाँ दो माशाल्लाह देखो ना कैसे हाथ ब्लैक मामा पानी कल शाम ले सही पानी पानी मामा थोड़ा सा बस आगे को बाहर को इधर को हाँ जी पूरा रंग डालना हाँ जी नहीं हाफ ठीक वीडियो को जूम आउट कर लो ना बता रहे हो, मैंने जूम किया हुआ था। ठीक है अब पूरा आ रहा है। हाँ जी अब नहीं आ रहा है क्या ये नहीं था हाँ ठीक लगा है इसको जो ठीक है। अब इधर मेरी तरफ करना है, बता दो। ये खराब
इलेक्ट्रिकल सेंसर हम उसको साइज़र हमने ठीक किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।